अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज फिर एक नई रिएक्शन की वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। तो आज की हमारी जो रिएक्शन की वीडियो है, आज फिर हम फ़नी वीडियो पर रिएक्शन शुरू करने वाले हैं और देखते हैं कि इस फ़नी वीडियो में हमें क्या देखने को मिलने वाला है, क्या एंजॉयमेंट मिलने वाली है। तो टाइटल का नाम है कैमरे में रिकॉर्ड होने वाले पाकिस्तानियों की हरकतें। तो बहुत एंजॉयमेंट की हमारी वीडियो होने वाली है और बहुत कुछ एंजॉयमेंट इसमें देखने को मिलने वाला है। तो अभी तक आपने प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो लेट्स गो स्टार्ट, एंजॉय दिस वीडियो। दोस्तों सर्दी में ऐसा ही होता वाह, है, कोई भी मोटरसाइकिल चलाने के लिए तैयार नहीं प्यार होता। नहीं होता, वेरी फनी यार। ओहो, हेलो स्टैंडिंग दोस्तों, यार, तो कैसे हो मजे। आप लोग? और सुनाओ, सर्दी कैसी है आजकल? आजकल तो लंडा बाजार में बहुत रश लगा बहुत होगा, रश। जिस पर मौलवी ने क्या खूब कहा है। कब तक छुपोगे पेड़ों की आड़ में, कभी तो मिलोगे लुंडा बाजार कब में। तक, वेरी फनी। ओहो, वाह क्या बात है। दोस्तों इस लड़के ने पापा की परियां डरा दी। लड़के ने पापा की परियां डरा दी ना, वाह। ओहो, क्या बात है। दोस्तों जब कोई खुद को पहली बार टीवी में देखे तो ऐसा ही होता ऐसा है। ही होता है। हाँ, वेरी स्टैंडिंग। ओहो, दोस्तों मोटरसाइकिल पर बैठी इस पापा की परी के काम चेक ओहो। करो, जो कि पीछे बैठी टिकटॉक बना रही है। Women. वेरी नाइस। अब दोस्तों इस अंकल के काम चेक करो। No, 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 no. दोस्तों इस पापा की परी ने एंजॉय के चक्कर में अपना मोबाइल ही गवा लिया। ओहो, दोस्तों जब कोई लड़का अभी अभी मौलवी की तकरीर सुन के आया हो, वेरी दोस्तों अगर लोगों को पता चल जाए कि इसका इंटरनेट का पैकेज लगा है तो हॉटस्पॉट मांगने लग जाते हैं। ऐसा ही यहाँ पर हुआ। जब लड़के ने यहाँ पर हॉटस्पॉट बंद किया तो लड़की का रिएक्शन देखने वाला था। Women. वेरी गुड। और दोस्तों ज्यादा सोने वालों के साथ ऐसा भी हो सकता है, सो बी केयरफुल। अब इस बंदे को क्या बोले, इसको तो क्रिकेट का बहुत ज्यादा शौक था। ओहो, वेरी मजा ही आ गया ना, क्या बात है यार। ओह, वेरी फनी। दोस्तों कुछ लोग बहुत ही ज्यादा सुस्त होते हैं, वो पानी भी खुद नहीं लेके पी सकते। यहाँ पर देखिए अपने दोस्त को फोन करके फ्रिज से पानी मंगवा रहा है। No, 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 ओहो, वेरी फनी। Hello. Remember to abuse you, वेरी अब फनी। दोस्तों इन लोगों ने तो हद ही कर दी है। यहाँ पर देखिए अंडे के साथ शतरंज खेल रहे हैं। No, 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 no. मजा ही आ गया ना यार। दोस्तों वेट फॉर एंड। वेट No, फॉर no, एंड। no, no. माय टू बेस्ट फ्रेंड। ਸਾਲ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਵਾ। ਜੇ ਤੇਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਨਾ, ਸਿਰਫ ਤੇਰਾ, ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਲ 'ਚ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਲੱਤਰ ਮਾਰੂੰਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਬਗੈਰਤੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਵਾ ਮਾਫੀ ਦੇ ਕਾਬਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ? ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਤੇ ਤੇਰਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਨਾ ਆਵੇ ਮਾਫੀ ਮੂਫੀ ਵਾਲਾ। वाह, वेरी फनी यार। ਚਲੋ ਖਾਲਾ ਪੁੱਫੋ ਪਜਾਮੇ ਚੁੱਕੋ। ਖਾਲਾ ਪੁੱਫੋ ਤਾਈ ਲੈਣ ਬਣਾ ਕੇ ਆਈ। ਚਲੋ ਖਾਲਾ ਪੁੱਫੋ ਤਾਈ ਤੇ ਭੂਹਾ ਖੋਲ ਪਰਸ ਦਾ ਬੂਹਾ। ਆ 1 2 ਆ 1 2 3 ਤੇ ਭੋਲਾ ਫਾਲੀ ਫਰੀ। ਆ 4 5 6 ਤੇ ਰੇਡ ਭਾਈ ਦਾ ਫਿਕਸ। ਆ ਕਿੱਧਰ ਗਈਆਂ ਬਾਜੀਆਂ ਖਲਾਰਾ ਪਾਣ ਵਾਲੀਆਂ?
ਅੱਗੇ ਕੇ ਆ ਜਾਓ ਅਨੀਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਰੇ ਹੀ ਪਾ ਜਾਓ ਆ ਟੁੱਟ ਪੈਣੇ ਥੋੜੇ ਹੀ ਰਹਿ ਗਏ ਜੋੜਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਸੋਚਣ ਵਾਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਆ ਨਵੇਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਧੋਣੇ ਵੀ ਨਾ ਪੈਣ ਤੇ ਮਗਰੋਂ भी ना ਲੈਣ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿਣ तो गाइस तो फ़नी वीडियो पर रिएक्शन किया, बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही एक्टिव किस्म की ये वीडियो थी। तो ठीक है, ये 2-3 हफ्ते पहले ही अपलोड हुई थी, तो बहुत इंजॉयमेंट की वीडियो थी, बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही फ़नी हिसाब से फ़नी वीडियो सी। तो बढ़िया एक्टिंग की थी कि अंडे दे नाल शतरंज खेडी जाती सी। ते दूजी गल ये भी सी कि लंडा बाज़ार जाना ते फलान इस तरह की वीडियो। तो बहुत ही सर्दी तो इन्नी आई गई है, लंडे बाज़ार चलिए तो लंडे तो कपड़े शपड़े लाए भी कोई तो रश होना। तो बड़ा ही तो इंजॉयमेंट की वीडियो थी, तो मैंने तो बहुत ही पसंद लगी, तो तुहानू भी पसंद आई होनी है। तो दूसरी गल ये भी है कि तो बहुत इंजॉयमेंट तो मिली है, पर इन्होंने विच कोई सबक भी मिले है। तो बहुत इंजॉयमेंट नाल दिल नूं बिलावन वाली वीडियो भी सी, तो फनी भी सी। तो इस तरह की बंदा कहता अपने बरादर नाल ही समा के ना तो फोन कर देंदा यार पानी लैना ना, तो उन्होंने कहता यार उठी पानी तो लै गया ना, वो आंदा मैं नहीं जाना तू आपे जाके पी आ। फोन कर देंदा दूसरे नंबर ते घर जेड़ा अंदर हुंदा, तो उन्होंने जाके चुकदा ते जाके मज़ा यार वो कहता यार अंदर तो चला गया फ्रिज च पानी भी चुकी आए। बहुत ही फनी सामने तो इतने आलसी लोग हैं। और दूसरी गल ये भी देखने को मिली है कि जब भी किसी का नेट लगा होता है मोबाइल पर, तो जो उसके बाद लड़की का रिएक्शन देखा तो बहुत इंजॉयमेंट की वीडियो थी। उम्मीद है कि आपको भी वीडियो ऐसी पसंद आती होंगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो और कमेंट बॉक्स में आपने बताना है कि ये वीडियो कैसी रही। तो तब के लिए मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।